ଭାରତ ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟର ଜନ୍ମ ହୋଇବି ବାର ବାର। କେବଳ ଓଡ଼ିଶାରେ ନୁହଁ, ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟରେ ମହାପୁରୁଷ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦଙ୍କର ଆବିର୍ଭାବ ମଧ୍ୟ। ମହାପୁରୁଷ ଏକଥାକୁ କହୁଛନ୍ତି, କହିଲେ ଅତି ଗୁପ୍ତ ଭାବରେ ମୁଁ ଜନ୍ମ ନେବି କିନ୍ତୁ ମୋତେ କେହି ଚିହ୍ନି ପାରିବେ ନାହିଁ। ଗୁଜୁରାଟରେ ସେ ମହାନ ସନ୍ଥ ଜନ୍ମ ନେଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କରି ଲେଖା ସେ ଲେଖିଛନ୍ତି ଯେ କି ତାଙ୍କ ଲେଖା ଅନୁସାରେ ଆନେ ବାଲେ ଦିନ ମେ ସମୁଦ୍ର କି ଜଲ ମିଠା ହୋ ଜାଏଗା। ଯେଉଁ ଦିନ 13 ଦିନିଆ ପକ୍ଷ ପଡ଼ିବ ସେଇଦିନ ସୂର୍ଯ୍ୟ କ'ଣ ହେବେ ନା ପଶ୍ଚିମ ଦିଗରେ ଉଇ ବୋଲେ ସମୁଦ୍ର ହୋଇବ ମଧୁର ସତ୍ୟ ବଚନ ଅଟେ ମୋର। ତେବେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜି ଗୋଟେ ଚାଞ୍ଚଲ୍ୟକର ଖବର ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ। ଜଣେ ଭାଇ ଫୋନ୍ କରିଥିଲେ ଗୁଜୁରାଟରୁ, ଗୁଜୁରାଟରୁ ସେ ଭାଇଙ୍କର କହିବାର ଥିଲା, ଯାହାକି ସେ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମଧ୍ୟ ଦେଖନ୍ତି, ଓଡ଼ିଆ ବୁଝିପାରନ୍ତିନି, କିନ୍ତୁ ଏବେ ଅନେକ କିଛି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିସାରିଲା ପରେ ସେ ଓଡ଼ିଆ ଟିକେ ଟିକେ ବୁଝିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କଲେଣି। ତାଙ୍କର କହିବାର କଥା ଯେ କି ପଞ୍ଚଶଖା 500 ବର୍ଷ ପୂର୍ବରୁ ମାଳିକା ମାଧ୍ୟମରେ ଯାହା କିଛି ଲେଖିଯାଇଛନ୍ତି, ଗୁଜୁରାଟରେ ମଧ୍ୟ ଜଣେ ମହାପୁରୁଷ ସେସବୁ କଥା ଲେଖିଛନ୍ତି। ତେବେ କ'ଣ ଲିଙ୍କ୍ ରହିଛି ମହାପୁରୁଷଙ୍କର ଆଉ ସେ ଗୁଜୁରାଟରେ ଥିବା ମହାପୁରୁଷଙ୍କ ସମ୍ବନ୍ଧରେ କ'ଣ ରହିଛି ଲିଙ୍କ୍, ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ସେହି ବିଷୟ ଉପରେ ଆଧାରିତ ଅଛି। ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଏହି ସମ୍ପର୍କରେ ଜାଣିବା ପାଇଲି, ବାବାଙ୍କ ସହିତ ମୁଁ କଥା ହେଇଥିଲି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହେଇଛନ୍ତି ମାଳିକା ଗବେଷକ, ଜଗନ୍ନାଥ କଥା ସଂସ୍କୃତି ପ୍ରଚାରକ, ସର୍ବପ୍ରିୟ ବାବା ଦିବାକର ଦାସ ମହାରାଜ। ବାବା ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ତେବେ ବାବା, ଏଇ ଯେଉଁ କଥାଟି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ ଆଗରୁ ମଧ୍ୟ ରଖିଥିଲି, ଆଜି ମଧ୍ୟ କହୁଛି, ତେବେ ଗୁଜୁରାଟରେ ସେ ଭାଇ ମଧ୍ୟ ଫୋନ୍ କରିକି ଏ ବିଷୟରେ କହିଲେ ଯେ କି ପଞ୍ଚଶଖା 500 ବର୍ଷ ପୂର୍ବରୁ ଯାହା ଲେଖିଛନ୍ତି ମାଳିକାରେ, ତେବେ ସେ ଗୁଜୁରାଟରେ ଜଣେ ଜନ୍ମିତ ମହାପୁରୁଷ ସେ ମଧ୍ୟ ସେସବୁ କଥା ଲେଖିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଭାଷା ବି ଅଛି ଗୁଜୁରାଟୀ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍। ତେବେ ଆପଣ ଏ ବିଷୟରେ କିଛି ଜାଣିଛନ୍ତି କି? ସମସ୍ତ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କୁ ପ୍ରଥମେ ପ୍ରଣାମ କରିବି, ଯେଉଁମାନେ ମାଳିକା ପ୍ରେମୀ ଅଛନ୍ତି ଆପଣ ଜାଣିକି ଆନନ୍ଦିତ ହେବେ। 600 ବର୍ଷ ପୂର୍ବରୁ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ମହାପୁରୁଷ ତାଙ୍କ ଗ୍ରନ୍ଥରେ ପ୍ରମାଣ ଦେଇଛନ୍ତି ଯେ କେବଳ ଓଡ଼ିଶାରେ ସେ ଜନ୍ମ ହେବେନି, ଭାରତବର୍ଷର ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟରେ ଜନ୍ମ ହେବେ। ସେ ପଦକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଗେ ରଖିଲେ ସତ୍ୟବାବୁ ଆମର ଦର୍ଶକ ବୁଝିପାରିବେ, ଆପଣମାନେ ବି ଜାଣିପାରିବେ। ମହାପୁରୁଷ ବଡ଼ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଲେଖିଛନ୍ତି ତାଙ୍କରି ଗ୍ରନ୍ଥରେ, କ'ଣ କହିଲେ କହିଲେ ଭାରତ ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟର ଜନ୍ମ ହୋଇବି ବାର ବାର। ମହାପୁରୁଷ କହୁଛନ୍ତି ଭାରତର ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟରେ ମୁଁ ବାରମ୍ବାର ଜନ୍ମ ହେବି। ଆଉ ତାଙ୍କର ପ୍ରିୟ ଶିଷ୍ୟ ରାମଦାସଙ୍କୁ ଅଚ୍ୟୁତ ମହାପୁରୁଷ କହିଲେ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି, କହିଲେ କେହି ଯେ ନ ଚିହ୍ନିବେ ମୋତେ, ତତେ କହିଲି ମୁଁ ଗୁପତେ। ହେ ରାମ, ତତେ ଗୁପ୍ତ ଭାବରେ ମୁଁ କହୁଛି, କାହିଁକି ନା ମୁଁ ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟରେ ମଧ୍ୟ ଗୁପ୍ତ ଭାବରେ ଜନ୍ମ ନେବି। ଆଉ ଯାହା ଆପଣ କହୁଥିଲେ ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ସତ୍ୟ ହୋଇଛି ମାଳିକା। ଆଉ ଏ କଥା ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ମୋତେ ଆଜି କହିଲେ ମୁଁ ତ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହୋଇଗଲି, ମାଳିକାର ଏ କଥା କ'ଣ ସତ୍ୟ ହେଲା କି, ମହାପୁରୁଷ କ'ଣ ଜନ୍ମ ନେଇଛନ୍ତି କି ଗୁଜୁରାଟରେ। ଏଭଳି ଭାବରେ ମଧ୍ୟ ମୋ ଭିତରେ ଭାବ ଆସିଲା। ଆଉ ଏ ପଦକୁ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ଆଗରେ ଏଇଥିପାଇଁ ରଖିଲି, କେବଳ ଓଡ଼ିଶାରେ ନୁହଁ, ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟରେ ମହାପୁରୁଷ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦଙ୍କର ଆବିର୍ଭାବ ମଧ୍ୟ ହେବ। ଆମ ଦର୍ଶକ ଶୁଣିକି ମଧ୍ୟ ଆନନ୍ଦିତ ହେଉଥିବେ ଏ କଥାକୁ, କାହିଁକି ନା ମହାପୁରୁଷ ଏଭଳି ଯୋଗ ଜନ୍ମାଥିଲେ, ତାଙ୍କର ଜନ୍ମ ଚରିତ ମଧ୍ୟ ଲେଖିଛନ୍ତି। ଆଉ ସେଠି ମଧ୍ୟ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ମନ୍ଦିର ସ୍ଥାନ ପାଇବ, ଯେଉଁଠି ମହାପୁରୁଷମାନେ ଆବିର୍ଭାବ ହେବେ ସେଠି ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିର, କାହିଁକି ନା ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ କୃପା ପାଇ ଅଚ୍ୟୁତ ଆଗତ ଭବିଷ୍ୟତ ଲେଖିଥିଲେ। ଆଉ ସେଠି ମଧ୍ୟ ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିର ସ୍ଥାନ ପାଇବ, ଆଉ ତ ସହିତ ମହାପ୍ରଭୁ ମଧ୍ୟ ସେଠି ଲୀଳାଖେଳା କରିବେ। ଯେମିତି ଅଚ୍ୟୁତଙ୍କ ପରଜନ୍ମ ହାରିଦାସଙ୍କ ରୂପରେ ହୋଇଥିଲା, ସେମିତି ପରଜନ୍ମ ବୋଧ ହୁଏ ଆଜି ଆପଣଙ୍କ କଥା ଶୁଣି ଲାଗୁଛି ଏ କଥା ମାଳିକାର ସତ୍ୟ ହୋଇଛି, ଯେ ରାମ ମୋତେ କେହି ଚିହ୍ନିପାରିବେ ନାହିଁ, ମୁଁ ମଧ୍ୟ ଆଗତ ଭବିଷ୍ୟତ ମାଳିକା ସେଇ ଭାଷାରେ ଲେଖିବି। ଅର୍ଥାତ୍ ଆପଣ କହୁଥିଲେ ଗୁଜୁରାଟୀ ଭାଷାରେ, ଗୁଜୁରାଟୀ ଭାଷାରେ ଲେଖା ସେ ମାଳିକା ଲେଖା ହେଇଛି ବୋଲି ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ମହାପୁରୁଷ ସେଠି ଆବିର୍ଭାବ ହୋଇ ଗୁଜୁରାଟ ଭାଷାରେ ମାଳିକାକୁ ନିଜର ଗ୍ରନ୍ଥକୁ ମଧ୍ୟ ସିଏ ଲେଖିଛନ୍ତି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଜାଣିକି ଆନନ୍ଦିତ ହେବେ, ମହାପୁରୁଷ ଏ କଥାକୁ କହୁଛନ୍ତି, କହିଲେ ଅତି ଗୁପ୍ତ ଭାବରେ ମୁଁ ଜନ୍ମ ନେବି କିନ୍ତୁ ମୋତେ କେହି ଚିହ୍ନି ପାରିବେ ନାହିଁ। ଅନେକ ଜାଗାରେ ଅନେକ ମହାପୁରୁଷ, ଅନେକ ଗୁରୁ ରୂପରେ ମଧ୍ୟ ମହାପୁରୁଷ ଆସିବେ, ଯେହେତୁ ଅନେକ ଜନ୍ମ ବିତି ଯାଇଛି ମହାପୁରୁଷଙ୍କର। 13 ଜନ୍ମ ସ୍ମରଣରେ ମଧ୍ୟ 13ଟି ଜନ୍ମ କଥା ମଧ୍ୟ ମହାପୁରୁଷ ଶେଷ ଗ୍ରନ୍ଥ 13 ଜନ୍ମ ସ୍ମରଣ, ତା ଦେହରେ ମଧ୍ୟ ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟରେ ଓଡ଼ିଶାରେ। ଆଉ ଯେଉଁ ଲୋକ ଆମର ବାହାରେ ଅଛନ୍ତି ବିଭିନ୍ନ ଭାଷାରେ, ମୋତେ ମଧ୍ୟ ହିନ୍ଦୀରେ ସେମାନେ କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତି, ଫେସବୁକ୍ ମାଧ୍ୟମରେ କହନ୍ତି ଯେ ବାବାଜୀ କ୍ୟା ୟାହାଁ ଆପ ଓଡ଼ିଶା ମେ ଏକ ମହାପୁରୁଷ ଜନ୍ମ ଲେତେ ଆମର ୟାହାଁ କୋଇ ମହାପୁରୁଷ ନେଇ। ତ ଏ କଥାକୁ ଯିଏ ବାହାରେ ଅଛନ୍ତି ମହାପୁରୁଷ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟରେ ଜନ୍ମ ହେବେ ବୋଲି ଏ କଥା ସତ୍ୟ। ଆଉ ଯାହା ଲାଗୁଛି ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଗୁଜୁରାଟରେ ମଧ୍ୟ ମହାପୁରୁଷ ଜନ୍ମ ଆବିର୍ଭାବ ହେଇଥିବେ ବିଭିନ୍ନ ଭାବରେ, କାହିଁକି ନା ଏ ଲୀଳାକୁ କିଏ ବୁଝିବ, ତୋ ଲୀଳାକୁ ବୁଝିବ କିଏ, କାହିଁକି ନା ତା ଭିତରେ
केवल लीला मात्र रही कहीं जमी महापुरुष अच्युतानंद विभिन्न भाव जन्म नहीं केवल उद्देश्य केवल कौन ना संसार परिवर्तन समाज मंगल विभिन्न प्रकार मालिका को कही मालिका को आपण आगे आलोचना कर जो उद्भट चिंताधारा मनीष संसार भितर वास्तववादी कम वस्तुवादी बेसी है तेणु से वास्तववादी को लक्ष्य कर फेर जो वस्तुवादी मनीष को वास्तववादी करने मुझे भावुँ मालिका बोधे से ये मनीष काठ पथर उपर जी विश्वास करुच्चे चलती दियों उपर से विश्वास करूनी आउ कलीजुगर मनीष निज पर भरोसा और विश्वास ना से भरोसा पुणी फेरवापी महापुरुष मालिका विभिन्न जगार जन्म नहीं विभिन्न ग्रंथ को सी रचना करविन्न भाषा रचना कर प्रमाण कहीं कलीजुगर एवं तो आम्भे मैंने घर बड़ कले पर छोट करदे तेणुक पर आगर उल्टा थी पर बड़ा घर छोटा आनंद कहीं आगे अभाव थी खुशी थी सत्य खुशी केवल अभाव अच्छे आम घरे आगर अटा पाँच ना पांच भाई मन एकाठी एवं पांच किलो अटा घर अच्छी पांच भाई मन एक भाई भाई को मन रखी पार नहीं भाई भाई सहयोग ना भाई भाई कंटाक्ट ना फेसबुक पांच हजार बंधु निज घर सहित आम पड़ूनी पिला बेल बंधु सहित आम चिन्ह परिचय ना पिला बेल बंधु स्कूल पढ़ुता बंधु को देखीदे आम मुआड़े देचु कितु फेसबुक आम पांच हजार बंधु हो गले तेणुक यही भाव में समय ये भाव में महापुरुष लिखी थे आगत भविष्य गोटे पर गोटे हाँ गोटे पर गोटे कि भाव में सत्य हो पुनश्च महापुरुष एक लिखिंट तेणु मालिका से कथा को जहाँ लिखिंट बाबा गुजरात जो भाई मतलब फोन कर कह चाहिए मत किसी पठे किसी डॉक्यूमेंट किसी पठे मत तो से डॉक्यूमेंट आधार किसी पचार से लिखिंटे कि गुजरात जो महान संत जन्म नहीं लेखा से लिखिंट लेखा अनुसार आने वाले दिनों में समंदर की जल मीठा हो जाएगा तो जहाँ ओडिया कह गले कहते कि आगामी दिन मानक समुद्र जल मीठा हो विषय में महापुरुष किसी लिखिंट कि सुंदर तथ्य आप पचारे मन आनंदित हो गला 600 वर्ष पूर्वे महापुरुष अच्युत एक कथा को लिखी थे तो लिखिंट महापुरुष अच्युतानंद यह समय आसब कह समुद्र हो मधुर सत्य वचन टे मोर जे मधुर हो समुद्र जल जदि ये कथा को सी लिखिंट निश्चिंत ये परजन्म अच्युतर लिखा अच्छे महापुरुष अच्युतानंद लिखिं अति सुंदर भाव में कहे समुद्र जल मधुर हो सत्य वाक्य मोर आेणुक जेहेतु ग्रंथर ना आम कौ ग्रंथर ना हूँ जुगाब्धी गीता जुगाब्धी गीता जुगाब्धी गीतार महापुरुष अच्युत लिखिंट बड़ा सुंदर भाव में कहे समुद्र हो मधुर सत्य हो वाक्य मोर सत्य वचन मोर अर्थात समुद्र जल मधुर हो कथा को महापुरुष लिखिंट पर पदर कौन लिखिं महापुरुष कहे तेर दिनिया पक्ष हेब पश्चिमे सूर्य जे कहे एमती समय आसब तेर दिनिया पक्ष हो पक्षटा 15 दिन किंतु 13 दिनिया पक्ष हम जिते जो आम भक्त मैंने दर्शक मैंने पचारती प्रश्न केवे हम जो दिन 13 दिनिया पक्ष पड़ से दिन सूर्य कौन है ना पश्चिम दिगरे उइबे आम समस्त जानते सूर्य पूर्व दिगरे हुए तेणु पश्चिम दिगरे उदय हे सूर्य अस्त हे तेणु कौन है ना पूर्व दिगरे अस्त हे सब विपरीत हो तेणु ये कथा महापुरुष लिखिंट जहाँ आप शुणिक आपण भारी आनंद लगे कहीं कथा तो मुझे दर्शक बंधु मैंने केवल मो सहित मो सहित आलोचना कले ना अगणित भक्त अगणित दर्शक जो मैंने अच्छा से मैंने निश्चिंत आनंद होते जहाँ हो ये तथ्य मुझे भावुची महापुरुष कृपा इच्छा सी न चाहिए मालिका किए आम किए आम जो कथा देखते जुगाधिकित मालिकार से लिखिं प्रमाण देते से कथा को देखो गुजरात रे लिखा है समुद्र की जल आगे दिन में आने वाले दिनों में मीठा हो जाएगा देखो सी लिखिं समुद्र हो मधुर सत्य हो वाक्य मोर वाक्य सत्य हम समुद्र जल मीठा हो तेनाली भक्त मान महापुरुष मान ये भाव में 600 वर्ष पूर्व लिखी थे जहाँ
गोटे पर गोटे कि भाव सत्य हो कथा प्रदान कर अच्युत आनंद महापुरुष लिखिंट ता गुप्त भाव आपड़ देखु से कथा महापुरुष आगुरु लिखिंट जहा गुजरात में गुजराती भाषा लिखाला देखु ये आम ये कथ को शुणी सारापर आप निश्चिंत भावुवे जो कथ अच्युतानंद महापुरुष शिष्य रामदास कहते कहीं जे नचिन्हे मत आते कहली मु गोपते आउ भारत विभिन्न राज्य जन्म हो बार बार एक सत्य हो गला ठीक प्राय कथा मेल खाई मेल खाईगला तेणुक से भाव में सत्यभंज चैनल केवल सत्यर ही कथा को रखे मालिका उद्भट मालिका को प्रकाश करे ना मत से गोटे रही प्रयास प्रयास निश्चित निश्चिंत तेणुक से भाव में महापुरुष गोटे पर गोटे सत्य हो चली मालिका देखु कहीं आपण कहले जो कथा को गुजरात भाषा जो भाई पठाई प्रणाम करवा जगार निश्चिंत महापुरुष चाहते नेबाड़ वन में थी ठाकुर मो आखि तो लुहरे भिजी जाऊँगी कथा को कहला बेले कहीं महापुरुष बोध हुए ये कथा को चाहूँगी लीला प्रकटित होर जन्म गोटी गुजरात होली ये कथा आम भक्त मान जगन्नाथ प्रेमी मैंने जानतु सीपाई बोध हुए आपण सत्या आसला तेणु आपड़ के जन्म ये जन्म सीना सत्यभंज चैनल खोल के जन्म महापुरुष सहित संपर्क कहीं हजार हजार मीडिया मालिका पकाउची हजार हजार मालिका कथ आलोचना होती पाखक कल आसुनि आपण कहीं भाई कल करते निश्चिंत आपण महापुरुष सहित से संबंधा देखत सत्य जुगर आपड़े कृपा जल ऋषि सहित तृतीया जुगरे नल सहित थिले द्वापर जुगरे सुधाम थिले आ कणी जुगरे मध्य अच्युत सहित अच्छा बोली आपण फोन कल आसी निश्चिंत आपण से भाव में तेना नाम आप सत्य पाई तेणु बोध हुए आपण को जो पितामाता आपण को नामकरण कर सत्यभंज मु भावुची से भाई निश्चिंत आपण सत्यता उपर कि रही भाव बोली सत्य को समाज आगे रखिए जो मालिका को असत्य कर आगुरी लोक प्रकाश करुले से भाई आप सत्यर प्रकाश करने भाव में आप पदक्षेप नहीं हृदय आपको धन्यवाद देखते तो रात दिन जो रिसर्च कम कर दर्शक मैंने जापार ना से भितर बेदना रात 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 शुहतन पूरा रिसर्च पे लगी था तो देखी सी एक्चुअली हृदय कर जानपार कि शेष गोटे कथा मन को आसे वीडियो स्टॉप करिया एक्चुअली मो पाखे फेक कल आसे कल कहीपर फेक कल कहीपरि आपड़ा निष्कर्ष काढ़ कहीं कहते सत्य बाबू आप खोजुं आप खोजा बंद कर दिखा मालिका भक्त हाँ मालिका नाई नहीं आपण जो महापुरुष को खोजुचंती आपण त खोजिया बंद कर दियंते आपण ताके बार पहुंची गले मु कहले की पहुंची गले ना मे होजी से लोक हां हां तो जो जदि मन ताको ना हेतु श्री अच्युत तबे आमे त केमती डिफाइन करै छै सेही लोक बा अलग लोक अच्छा अच्छा बढ़िया प्रश्न सत्य बाबू बोध हुए आपण बुझ पाले त फैक्ट हां मनुष्य निश्चित आपण पाको कॉल आछी हां आ जो कॉल रे से माने कहउचंती तांको तरफ रु जे आपण अच्युत को खोजंतु ना आमे स्वयं अच्युत आपण जशवंत को खोजंतु ना आमे स्वयं जशवंत माने जशवंत दास अच्युतानंद आपण को पाको फोन कर फोन करचंदी ता माने ये आपण को महाभाग्य जाहु अच्युतानंद महापुरुष आपण को पाको फोन करचंदी ये गुटी कथा जहां को सुनि के हम दर्शक मध्ये हसुथिबे अच्छा नै मो पाको को जदि फोन आसुची हां तबे किछ लोक माने एटा को सत्य बोली भी भाबुथिबे निश्चित निश्चित तबे एरा कोन आथार आरो पृष्ठ कर ना निश्चित निश्चित अच्युतानंद महापुरुष 600 वर्ष तले कथा को कहि दैछन्थि कोन कहिछन्थि से कहले अनेक निज को अच्युत कहि ज्ञान को होथिबे आखि देखाई अनेक कहिबे मुज शोभंत अनेक कहिबे मुजे अनंत तापर पदरे महापुरुष कहले कहले एमानंकु राम सतर्क थिबु हाते मापी चा खंडे चालिबु महापुरुष कहउछन्थि एमान को राम सतर्क थी राम को सतर्क कर सत्य को सतर्क कर महापुरुष ये गोटे सन्देह घर में आम दर्शक बंधु रही ये राम लिखाई कि ये फेक कल एमती आगत भविष्य आपण आसो आजक अच्युतानंद मुझे आपड़ सत्य कड़े जातु ना ये प्रश्न उत्तर पर बोध हुए महापुरुष से पद को लिखी थे मुझे भावुची कितु देखु महापुरुष वाक्य सत्य हो राम सतर्क थी हाथे बापी चाखंड चल अनेक निजक अच्युत बोली कहे अनेक निजक जशवंत कहे अनेक निजक ऋषि अनेक जन्मर परिचय देवे किंतु
महापुरुष ठारगारे कही जोबले आपण से चिह्न वर्ण को देखिए आम अनेक भिडियो आलोचना करूँ अच्युत चिह्न कौन थी वर्ण कौन थी कि भाव संकेत कौन थी भाषा कौन थी भूमि छाई पड़ न अनेक आपन को आउ गोटे कथा कही रखा चाहे महापुरुष भूमि छाई पड़ ना ये भाव तेणु से भाई आप देखिए जोबले स्वभाव देखिले आपे लोक पाद तले पड़िजिबे कहिबा किछि आवश्यक नहीं कहिबा बोलिबा ज्ञान नहि आखि तराटीबा ध्यान नहि अनेक आपनको भितरे से भाव को देखिला पर निश्चिंत आपनको पाद तले पड़िजिबे आउ तेणुकर से देखिए आपण से चिह्न से वर्ण आम गुप्त चेतुआ भक्त जो मैंने अच्छा से मैंने जान सारे कहीं से चिह्न को देखी गुरु निकट में आउ वर्ण चिह्न को देखी से छाड़ना कि आम देखीचु आपण कहे आम मानबू आपण कथा आम देखीचु आम गुरु हूँ स्वयं अच्युत कि आम स्वयं जगन्नाथ पाखे अच्छु सी देखी जहाँ देखी जहाँ नदी पर नजर गुरु वचन सी कहे सी जहाँ देखी कौन छाड़े कि किंतु अनेक निज को कह भगवान के अभिराम ठाकुर कही ठाकुर केवे निजक ठाकुर बोली कहते ना जगत कहे ठाकुर महापुरुष 600 वर्ष तेल अभिराम कथा लिखा को जाते कहले गुरु नाम जो कह चिलिकार उत्तर अभिन्न सुंदर नाम हो सर्वे बोलिए ठाकुर सी तो कही था लिखि था महापुरुष निजे बोल ठाकुर सी कहीं कहले सर्वे बोलिए ठाकुर समस्त ठाकुर समस्त बोली ठाकुर तो भितर से ठाकुर तो भाव जाग्रत ना ठाकुर अनुकूल चंद्र कौन कही कहले ठाकुर बुझी के भक्त हुआना ठकी जीव ठाकुर सजे भक्त हुआना तेणुकर जपर्यंत तुम भितर से ठाकुरत्व जाग्रत रही कहीं भी तुम केन्द्र नुहत कहीं से महान बाणी कहीदले तेणुकर अनेक कथा अनेक रहस्य भितर लुचि रही निजक केवल ठाकुर कह प्रभु मु भगवान ये भाव में मुझे आज मत अनेक कहते आपण मो पाख कल आस महान भक्त जगन्नाथ भक्त ना ना से भक्त हबार शक्ति कहीं सत्या ता चरण कुकुर टे चाकर टे हवाक से शक्ति ना ब्रह्मा जो कहले प्रभु आपण से श्रीक्षेत्र भूमि टी जन्म मत मिलू जो से पवन आपण देहर टे बाजे मो देहर बाजिजी जो सहस्र भक्त मान आस महाप्रभु से भाव टी पाइबापी भक्त हवापी गड़िले कालियार बड़दाण्ड से कालियार कृपा मिलवापी अनेक कष्ट अनेक भोगिंट से भक्तर गोटे सामान्य भाई चरण धूलि से भक्त आम सामान चाकर चाकर हाँपी भक्त आम योग्यता ना कि भक्त कथा दीपद कह सी दया करी कथा दीपद कह आए दया जो करें से पार्टी बंद हो मुक हो आम सब तेणु से महापुरुष कृपा करच्युत कृपा करुँचर मालिका कथा दीपद भक्त मान शुणु जगन्नाथ कथा दीपद शुणु से कृपा बारि बरसुंच तेणु से ही कृपा गुरु कृपा और गुरुदेव प्रेमाचार्य बाबा मधुसूदन बड़ सुंदर भाव में कही तुम्ह कृपा नहले हरि प्रभु मुबी प्रभु आउ कह तेणु मुहार हेबी तुम्ह कृपा जदि नहला प्रभु आउ मु कहार हेबी प्रभु तेणुक आउ लिखिंट गीत प्रभु मुसीना जाड़े ना प्रेम कि दरब तुम्हे प्रेमिक नाग रहे मुसीना जाड़े ना सेवा आराधना प्रभु मु जाड़े ना आउ तुम्हें तो परशु पथर है ठाकुरे सेवा कौन आराधना कौन जाने ना किंतु तुम्हें दयालु मुसीना जाने ना डाकिबार रीति मुसीना जाने ना सरदा भकत मुसीना अधम अज्ञान कुमती तुम्हें तो दयार सगर हे ठाकुरे तुम दयार सगर किए संसार भितर अच्छे कृपा करीछ बोली एतिक चली जो दिन कृपा बंद करदब सरजीव लोक ठक कहे भंड कहे टाउटर कहे मन गढ़ा कथा कह नाना मुझे मो जगन्नाथ जानी प्रभु जीवन भितर एति कथा रातिर सत्याबु कहिके ठाकुर पाखरे मु सुए ठाकुरे जीवन भितर एभली चरण चाकर टी देइचो करिचो मते प्रभु जीवन भितर एति कथा कहे बयस बढ़ुची नाटक सरुची शेष दृश्य अच्छी बाकी पाप करुची कि पुण्य करुची साखी एका चका प्रभु तोठू बड़ जाणिला वाला कहीं मत चिन्ना वाला ना हजार संसार को ठकी दे पारि हेले तोते ठकी पारि कि ठाकुर ये कथा केवे भी हो पार ना तेणुक सी जानी मुझ दरबार सत कौच कि मीछ कौच ता दरबार ठटा करुची कि परिहास करुची कि कहा विरुद्ध कौच कि कहार चेर काटुची कि ये भाव में ताठ बड़ जाणला वाला किए अच्छे
उपरे कहंती मीठा मीठा कथा भितर काटंती चेर उपरे कहंती साधु साधु बेश भितर कुटिल पर तेणुकरी भितर एटा कौन भितर पड़ा बाला केवल मो महाप्रभु केवे आम ठकी पारा ना तेणु जहा हूँ आज गोटे सुंदर कथार आलोचना है सुंदर कथा महाप्रभु कथा तेणु जिते देखुता है रूपकुतर से लगू कहीं ये निजर ये जीवन केवल एतिक कामना जगन्नाथ बिना किसी मुझे जाणना मो आरंभ हो जगन्नाथ सत्यबाबु मुझे जो पिला बेले मुझे बहीटे रखे जो जी पेपर में जगन्नाथ फटोचित्र देखी दिए मुंडिया मारिदिए आईटी फटोचित्र को काटी मुझे बही भितर सजा थी जगन्नाथ बिना मुझे किसी जाणे ना केवल जगन्नाथ केवल मो प्राण होती ठाकुर आउ महाप्रभु दरबार भितर से भाई भाव से कृपा करल पाइबा से सदा अच्छे बोली जगार पहुँचे से कृपा कर दर्शक भक्त मैंने भल पाई श्रद्धा दौंती स्नेह करपण भितर से जगन्नाथ अच्छा बोली जगन्नाथ कुकुरटा प्रति आपण भल पाइबा अच्छे ये केवल कह शेष को तेणु सी दया करम चली ना निश्चित भाव मुझे आपत एकदम सहमत बहुत सुंदर बार्ता देखिए मध्यम दर्शक बंधु मान को बाबा आपको धन्यवाद आम चैनल तरफ ते दर्शक बंधु आपतन शुणुते जगन्नाथ कथा संस्कृत प्रसार मालिका गवेशक सबरप्रिय बाबा दिवाकर दास महाराज को बाबा तर सुंदर अनुभूति आज आप सहित सेयार कले बाबा निकट में पुणि थे सब जब भी आम भिड प्रस्तुत करूँ सब थे बाबा निकट में आम अनुरोध रहा दिव्य अनुभूति आप निकट से पहुँचातु तेरे जो भाई मैंने गुजरात देखुं जो भाई मैंने ये विषय जानते किसी ना कि कमेंट बक्स मध्यम निजर मत रखु खाली से नुहे कौ जगह रही आपड़ोटी को देखुं कमेंट बक्स लिखा भूल शीघ्र भी सत्या आम से महापुरुष नाम घोषणा कर गुजरात निश्चिंत बहुत सुंदर कथा आपण कहले खूब सुंदर तथ्य आम आगामी वीडियो रे आम आप निकट रे पेश करू से जो गुजरात रो महान संत जो जन्म नहीं ना कौन से जगार ना कौन से आश्रम ना कौन सबकि ग्रंथ को कैमरा सामने देखू कि ग्रंथ टी गुजरात भाषा लिखा जाए तेज विदाय दिखा देखा आगामी जय जगन्नाथ जय पंचशखा जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ।